हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है चंद्रशेखर बख्शी एंड आप देख रहे हैं टेक्निकल बख्शी। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि रियलमी का जो दो नया हेडफोन लॉन्च हुआ है, ये रियलमी बड्स एयर प्रो और रियलमी वायरलेस प्रो। तो ये दोनों में कौन सा अच्छा है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और क्यों रियलमी बड्स एयर प्रो लेना नहीं चाहिए, मतलब गेमिंग के लिए या साउंड एक्सपीरियंस के लिए। तो आपको बिल्कुल ही लेना नहीं चाहिए, आप अगर ये आपको पता चलेगा इस वीडियो में। तो लास्ट तक बने रहिए, मैं आपको पूरी सहायता करूँगा इस वीडियो के जानकारी देने में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं जो है रियलमी बड्स एयर प्रो के साथ मैं कनेक्ट हो चुका हूँ। और इसका बैटरी लेवल भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, 100% ही है इसका बैटरी लेवल। और मैं आपको बताऊंगा आपको क्यों ये ईयरफोन नहीं लेना चाहिए, ताकि मतलब आप भी बिना वजह ख़रीद ले और फिर से रिटर्न करें, तो आपको मतलब बहुत टाइम बर्बाद हो जाएगा और आप खुश नहीं होंगे। तो मैं आपको पूरी जानकारी देता हूँ। आप जानते हैं, मतलब जो इंडस्ट्री में नया, जो टेक इंडस्ट्री में जो नया ड्राइवर आया वो है APTX और एलडैक। तो एलडैक APTX से बहुत ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो एलडैक में जिसको पता नहीं है कि एलडैक क्या होता है, तो एलडैक ये होता है कि जो हमारे गेमिंग में जो लो लेटेंसी होते हैं ना, वो लो लेटेंसी एलडैक की वजह से और अच्छा हो जाता है। तो कंपनी ने जब यहाँ पर लिख दिया कि 94 ms का सुपर लो लेटेंसी है, तो सब लोग सोचते हैं कि 94 मतलब बहुत कम होता है एक लेटेंसी के मामले में। नहीं भाई, मतलब यहाँ पर टेक्नोलॉजी का जो रियलमी का बड्स एयर प्रो है, इसमें जो टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया है ड्राइवर के लिए, वो AAC का टेक्नोलॉजी है, जो कि सिर्फ आईफोन के लिए ही अच्छा काम करता है, ठीक है। बाकी एंड्रॉयड डिवाइस के लिए बिल्कुल काम नहीं करता, ठीक है। तो आपको ये एंड्रॉयड, अगर आपका पास एंड्रॉयड डिवाइस है, तो आपको ये हेडफोन बिल्कुल ही नहीं लेना चाहिए, और मैं तो बिल्कुल ही रिकमेंड नहीं करूँगा, ठीक है। और इस प्राइस पॉइंट्स में आपको AAC का जो ड्राइवर है इस रियलमी बड्स एयर प्रो में आपको देखने को मिलेगा, जो कि बहुत बुरा चीज़ है। और आपको साउंड एक्सपीरियंस भी बहुत बुरा मिलेगा आपको इस ईयरफोन पे। तो सबसे पहले देख लेते हैं मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ कि ये सबसे बुरा हेडफोन है, ईयरफोन है। तो आप लोग सेटिंग में जा सकते हैं, और सब जानते हैं कि डेवलपर ऑप्शन होता है। जिसको नहीं पता है मैं आपको बोल देता हूँ डेवलपर ऑप्शन कैसे ऑन करना है। आपको पहले एंड्रॉयड फ़ोन पे जाना है, और आपको वर्जन में जाना है, और बिल्ड नंबर पे बहुत बार क्लिक करना है, 6-7 बार क्लिक करना है। उसके बाद आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। तो मेरे यहाँ पर मैं डेवलपर ऑप्शन ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन ऑन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं यहाँ पर मेरा रियलमी बड्स एयर प्रो के साथ मैं कनेक्ट हो चुका हूँ। तो मैं आपको पूरा, ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग है, ये डिफ़ॉल्ट ऑटोमेटिकली जनरेट होता है। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लूटूथ ऑडियो कोडेक और ब्लूटूथ ऑडियो सैंपल रेट और ब्लूटूथ ऑडियो बीट्स पर सैंपल, ठीक है। ये सब ऑटोमेटिकली जनरेटेड होते हैं, क्योंकि जो हेडफोन के कैपेबिलिटी है उसके हिसाब से ये चेंज होता रहता है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ब्लूटूथ का ऑडियो कोडेक है, ये देखें यहाँ पर AAC का कोडेक है। और सबसे नीचे वाला जो कोडेक होता है वो AAC का ही कोडेक होता है। इसके नीचे वाला जो है ख़राब है, वो जो है SBC का ड्राइवर, और उसके बाद आता है AAC का ड्राइवर आता है, जो कि रियलमी बड्स एयर प्रो में दिया गया है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कंपनी ने बोला है 94 ms का सुपर लो लेटेंसी। आपको बोला तो है लो लेटेंसी,
उसमें दिया भी गया है 94 ms का लो लेटेंसी। पर यहाँ पर जो ड्राइवर यूज़ किया गया है AAC का, इस ड्राइवर में क्या होता है, इस ड्राइवर में आपको मतलब लो लेटेंसी आपको बिल्कुल मतलब बुरा देखने को मिलेगा, क्योंकि इसका कोडेक ही ऐसा है। तो इसीलिए ये अच्छे से कोडेक नहीं कर सकता है, मतलब जो ऑडियो हम लोग बोलते हैं साउंड का जो आता है वो बहुत लेट में आता है। और इसीलिए कंपनी ने बोला है 94 ms का सुपर लो लेटेंसी इसमें दिया गया है, ताकि सब लोग ये ख़रीद ले। ठीक है, तो 94 अगर देगा, आप कॉम्बिनेशन समझ सकते हैं मैं क्या बोलना चाहता हूँ। जो 94 सुपर लो लेटेंसी है और जो AAC का कॉम्बिनेशन है, इसमें मतलब बैठता है। ठीक है, और इसमें ये हाई क्वालिटी ऑडियो नहीं है। ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो aptX ऑडियो ड्राइवर है और Qualcomm aptX HD ड्राइवर ऑडियो है, इसके नीचे ही है, मतलब आप देख सकते हैं LDAC उसके ऊपर है। ठीक है, जो Realme वायरलेस प्रो में है वो LDAC का सपोर्टेड है। सोनी का साउंड ड्राइवर दिया गया है। ठीक है, ये सबसे अच्छा ड्राइवर है माना जाता है इंडस्ट्री के अंदर। तो आप जो Realme वायरलेस प्रो है वो आप ख़रीद सकते हैं बिना हिचक के। मैं आपको पूरी गारंटी देता हूँ, आपको ये सबसे अच्छा देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो कंपनी ने बोला है 119 का सुपर लो लेटेंसी Realme वायरलेस प्रो के अंदर है वो जो ठीक है, तो वो आपको बोला गया है 119 का सुपर लो लेटेंसी ज़्यादा है 94 ms के हिसाब से। ठीक है, पर आपको यहाँ पर LDAC का सपोर्ट मिलता है। ठीक है, इसके वजह से उसका लेटेंसी और कम हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर कंपनी ने गड़बड़ किया। ठीक है, आप समझ रहे हो, मतलब आपको लग रहा है कि 94 ms का जो ये सुपर लो लेटेंसी मिल रहा है बड्स ईयर प्रो में, और आपको 94 ms का ही मिलेगा, ये नहीं है। ठीक है, कंपनी ने बोला ज़रूर है और दिया भी है, पर यहाँ पर AAC का सपोर्ट है बड्स ईयर प्रो में, तो इसीलिए इसका जो लो लेटेंसी है और ये काम अच्छे से नहीं करता है। और Realme वायरलेस प्रो है जो नया हाल ही में ही लॉन्च किया, उसमें आप देखेंगे LDAC हाई रेज ऑडियो का सपोर्ट है, जो कि सोनी की तरफ से आता है। ठीक है, उसमें जो है उसमें आपको 119 जो सुपर लो लेटेंसी दिया है वो 94 ms से बहुत ज़्यादा है। ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा तो नहीं है, मतलब थोड़ा सा ही ज़्यादा है। ठीक है, पर यहाँ पर जो LDAC कोडेक है, इसीलिए आपको जो लो लेटेंसी है वो अच्छे से काम करता है। और ये Realme बड्स ईयर प्रो के हिसाब से बहुत अच्छे से काम करता है। मैं चेक करके बता रहा हूँ आपको कोई गलत इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहा हूँ। मैं पूरा इन्वेस्टिगेशन करके सब कुछ रिसर्च करके मैं आपको बोल रहा हूँ। अब आपके ऊपर है, आप अगर ख़रीदना चाहते हो तो आप ये ख़रीद सकते हो। मेरे हिसाब से Realme बड्स ईयर प्रो आपको नहीं ख़रीदना चाहिए। इतने पैसे देके इतना ख़राब और लो ड्राइवर क्वालिटी वाला आपको हेडफोन नहीं लेना चाहिए। ठीक है, और चलिए इस वीडियो में बस इतना ही, और आगे भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।